आज मैं कान्हा जी के लिए लड्डू बना रही हूँ चना के। और इसमें जाएगा मखाना, काजू। और बिना गैस जलाए ये फटाफट लड्डू बन के तैयार हो जाते हैं। 5-10 मिनट लगता है और लड्डू बन के तैयार हो जाते हैं और बहुत स्वादिष्ट रहते हैं। एक बार ये अपने घर में लड्डू बना के ज़रूर देखें। और मैं गुड़ से बनाई हूँ, आप लोग इसको शक्कर से बना सकते हैं। और इसमें मैं 3 कप देसी घी डाली हूँ। बहुत टेस्टी लड्डू बनते हैं, एक बार आप अपने घर में बना के देखें। और ये कैल्शियम से भरपूर होते हैं। आपके घुटनों का दर्द और हाथ पैर में दर्द जो होता है ना, तो इसको रोज़ सवेरे से अगर आप खा लेंगे एक लड्डू, तो आपके दर्द में बहुत आराम मिलेगा। एक बार बना के ज़रूर देखें। और मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें।